स्वागत है आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे हो गए सारे भाई भाई में। राम राम भाई सर्वा है तो भाई ट्रैक्टर का इंटरव्यू शूट कर दिया और भाई आज आ गया वो टाइम जितनी मेहनत तो लगी भाई। टेस्टिंग ले होंगे अब इसकी। पहला भाई ट्रैक्टर ना हर रोमरवा करेंगे, उसके बाद भाई अपना ट्रॉली लेकर ना आरक्स और इसने दोनों का टाइम नाप का फिर ट्रॉली में चला कर देखेंगे। फिलहाल इसने भाई हर रोमरवा कर ला। वैसे तो भाई सुबह तो लग रहे थे थोड़ा बहुत काम इसमें फ्री मिल गया, देखो कैसे हाथ हो गए। और दोपहर का टाइम हो गया यार, अब तो मन नहीं है वैसे चलाने का, फिर भी टाइम नहीं है, बाद में टाइम लगेगा। 12 बज गए तो चलाते हैं। ओला हैंड का वेट लगा देते हैं इसके आगे और सारा ओके है। वैसे एक बार चला के देखते हैं, जब थोड़ी हीटिंग पकड़ेगा ट्रैक्टर थोड़ा गर्म होएगा तभी पता लगेगा किस चीज़ में प्रॉब्लम आ रही है या नहीं आ रही। तो निकालते हैं और पता लगता है भाई जब रेस देंगे इसकी पीछे 12-12 की यारो चलेगी ट्रैक में, जब पता लगेगा कितना जोर लगा रहा है हो। ठीक है, ऐसा तो काम इसका पूरा कर दिया, अब जोर और देख ले कितना लगा रहा। तो मने रहो वीडियो में और दिखाता हूँ आपसे भी। तो बाकी भाई मेरी बहुत बुरी हालत होने वाली है, पहले ये हो रही धूप, ऊपर तक इतनी गर्मी और भाई ऊपर तो इतनी हीटिंग मारेगा और ऊपर तो भाई इतनी धूल मिट्टी बुरा हाल हो जाएगा। फिर नहाऊंगा मैं, तो मने रहो वीडियो में। प्रसाद लेने जा रहे हैं भाई, प्रसाद चढ़ाकर है और जब ट्रैक्टर को अंदर ग्राउंड में उतारेंगे चलाएंगे। जय बड़े बाबा की लगा साहब घेर को रहा लो मैं यार, ऐसे स्टार्ट नहीं होता यो। डोमा कर देगा। वेट लगा लो भाई इसके क्या है, ये दिक्कत आई बीच में निकालता है और काट दिया भाई। ज्यादा है इसमें अल्लाह ये बड़ा वो है ना उसके बराबर। पंखा लगा दिया भाई, आगे वेट लगा दिया न्यूलैंड का, ऊपर 80 प्लेट लगा देंगे। दोनों ट्रैक्टर का वेट बैलेंस जो है अलग अलग कर दिया। चल आयल जो तोड़े आओ काली तुड़ी ले आइए कादी जो सौंप खोलन की है। चलो भाई ग्राउंड में आ गए थे, अब प्रसाद चढ़ा दे। आज भाई पहली बार चले गए यार, तो करता भी नहीं आ रहा में करा था करते थे। और भाई रे कटवा दे यार कर दे। लो भाई हैरो खोल दी पूरी और फाइनली आज अपना इंडो फार्म भाई चलेगा। पहले हैरो में टेस्टिंग लेने भाई, देखो लो भाई हुक देखो कभी नीचे कर रखा, ट्राली के हिसाब से ध्यान को नहीं दिया, हुक टिक गया भाई नीचे था, ध्यान को नहीं दिया भाई, ट्राली के हिसाब से सेट कर रखा था हुक। करने लग रहे ऊपर बहुत है लो भाई अब जोड़ लें दोबारा, देखो हुक कर दिया ऊपर।
लो भाई अपना एंडो फार्म भाई चला के देख लिया भाई, एक नंबर रिस्पॉन्स है भाई। पाइप वगैरह सारी फिटिंग वगैरह सब ठीक है, जो चीज़ देखनी थी देख ली भाई। तो चलते हैं लेके भाई, कर दी भाई एरो बंद और चलते हैं, छोड़ देंगे भाई अपने रास्ते पर। लो भाई छोड़ दी एरो रास्ते में वहाँ पर। सुमित की स्कूटी है भाई, ये देखो। ये तोड़िया दो फॉइल है भाई, नुकसान हो रहा। मैंने पहले टूट रही थी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। एक बार और उठा के दिखाओ भाई। जुगाड़ कर रखा है इसने, तो ये वाला जुगाड़ कर रखा, क्यों क्या भाई जुगाड़ कर रखा? जुगाड़ देख, अब गाल लगा देख। सारी ओ तेरी टेक्नोलॉजिया। हाँ दिखाइए। लो भाई देखो टर्बो इन लग रही है इसकी एक्टिवा में, खत्म हो रही है, लग रही नू कह टर्बो लग रही है 61 नंबर। जब खराब हो जा रहा है क्या करना। बेस के जाकर ना हल्ला है, बेस कैसा होया? ना हल्ला जाएगा 1 किलो में क्या था भाई। हाँ दिख रही। तो भाई कल आरो चला ली थी और आज चलते हैं। आप सभी को बोला था भाई पिछली वीडियो में कि भाई स्वराज में काम स्टार्ट करेंगे, इंस्टाग्राम में स्टोरी लगाई थी कि भाई स्वराज में काम स्टार्ट करेंगे। तो भाई आज चलते हैं एजेंसी में जॉन डियर की, क्योंकि जॉन डियर का इंजन ले रखा है स्वराज के लिए, उसका थोड़ा बहुत सामान जो है वो ऑर्डर लगा के आना है। और अपने टोचन किंग की सीट भी खराब हो रही, वो आ गई थी पर वो 5210 की आ गई थी, दोबारा तो ऑर्डर लगा हुआ है 50-50 डी की जॉन डियर की अपने की। तो पीछे थार खड़ी है, यहाँ पे मिनी कूपर खड़ी है और वहाँ पे अपनी फॉर्च्यूनर खड़ी है। तो फॉर्च्यूनर निकाल लेंगे क्योंकि वो पीछे खड़ी है, इनमें निकालने का टाइम लग जाएगा। और यहीं पे अपना स्वराज खड़ा है। अब इसका सामान ऑर्डर लगा के आऊँ, जो साथ में मिल गया तो साथ में ले आऊँगे और नहीं मिला तो 2-3 दिन में सामान इसका आ जाएगा, ऑर्डर लगा दें। फिर इतना अपने ट्रैक्टर में खोलने के लिए स्टार्टिंग कर देंगे। इसकी बीच से खुलेगा ये भाई, काफी काम है और इसमें भाई मिस्त्री का काम है। और ऐसे ऐसे मिस्त्री का काम नहीं है जो इनसे भाई नॉलेज है इंजन फिट करने की, उस मिस्त्री का काम है। क्योंकि थोड़ा बहुत काम तो हम भी कर लेंगे पर इंजन फिट तो हमें भी कभी करके नहीं देखा कि भाई करके देखेंगे तो कहीं कुछ नुकसान ना हो जाए। तो मिस्त्री से देखेंगे पहला करवा कर, कुछ फिर अपने आप सीखेंगे। तो मिस्त्री फिलहाल मिल ले रहे हैं, सीजन का टाइम है और सब यही बोल रहे भाई कि थोड़ा टाइम रुक जा, थोड़ा टाइम रुक जा। और भाई बहुत टाइम रुक लिए हम, तो अब अपने आप खोलना स्टार्ट करेंगे इसको। उसके बाद देखेंगे मिस्त्री भी कहीं ना कहीं तक मिस्त्री बुलाना पड़ेगा, फिलहाल तो है नहीं कोई, अपने आप काम चलाओगे। वो दिन रात मैंने दोबारा करनी पड़ेगी जैसे इंडो फार्म पर करी थी। तो फिलहाल अपनी फॉर्च्यूनर को निकाल लेते हैं और चलते हैं एजेंसी में। तो बने रहो वीडियो में। ये भाई मानो देखो फिलहाल ये वेट में है कि किस टाइम गाड़ी खिड़की खुला है और मैं गाड़ी में बैठूं। देखो ये गाड़ी खिड़की है और ये यहाँ पे लेट गई कि गाड़ी खिड़की खुलेगी नहीं, मैं साथ चल पड़ूंगे। देख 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 देख, ऊपर आ जा, इस पर आ जा, ऊपर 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 आ जा लेवरा। शाम के टाइम चलिए मानो तू चल लंग रहे। चलते हैं भाई। ये खड़ा स्वराज, स्वराज के 2 हिस्से होने वाले हैं जल्दी, तभी काम बनेगा। ये यहाँ से स्वराज के 2 हिस्से होंगे शायद। यहाँ से पता नहीं, इससे पीछे से इतना मेरे को पता नहीं, पर शायद यहाँ से होंगे। इसके बाद यहाँ पे 4 सिलेंडर इंजन आ जाएगा, ये 3 सिलेंडर है। और स्वराज का इंजन जो होता है भाई वो होता तो अच्छा है आवाज़ के लिए, थोड़ा बहुत जमींदारे के लिए, पर मॉडिफिकेशन करते ही इसमें भाई दिक्कत आने लग जाती है। ये इस चीज़ के लिए नहीं बना, इतना हैवी इंजन नहीं है कि भाई मॉडिफिकेशन सहन कर ले, सहन तो कर ले, कुछ ना कुछ तोड़ फोड़ डेली करता रहो, फिर उसमें यार बेइज्जती सी हो ट्रैक्टर की, मजा नहीं आता। तो ऐसा इंजन इस पर लगा देंगे, कभी कुछ नहीं करेगा, आर पार का सिस्टम कर देगा बस। फॉर्च्यूनर में चल लगी हैं, ताक मत है या। चलते हैं भाई 0007 को लेके।
आजकल भाई धूल उड़ रही है, तूड़ा वगैरह। तो भाई फॉर्च्यूनर ले ली अपनी, निकालते हैं भाई बाहर इसको। जब जरिया फॉर्च्यूनर मैंने ली नहीं, उसके बाद 10-15 दिन बाद जीएसटी घटेगी, तो 3-4 लाख रुपये का शायद फर्क आ गया गाड़ी में। 4 लाख। ये देखो भाई, ये गली में क्या सीन चल रहा। अब भाई सीजन का टाइम है, इसलिए मिस्त्रियों को टाइम नहीं, और ये धूल मिट्टी इतनी बुरी है कि बाहर निकलने का मन भी नहीं करता। हमारे घर तो भैंस भी नहीं है भाई, कहाँ तो तूड़ा होगा, हमने भैंस बेच दी अपनी। हम जुगाड़ी आदमी है भाई। हमारे घर पे ट्रैक्टर इतने हो गए थे, हमने अपनी भैंस बेच दी। घर वालों के साथ करके लड़ाई। यहाँ पे अपनी भैंसों को था, जो पहले वीडियो देखते थे, जब नहीं सुबह बना करते वीडियो, तो भैंस थी हमारे घर पे। पर हमारे घर पे साधन इतने हो गए, गाड़ी और ट्रैक्टर, फिर मैंने भैंस ही बेच दी। अब लेने का कोई मन नहीं, फिर मम्मी का भी काम नहीं होता भाई। ये अब की बार यार कहीं घूमने भी नहीं गए यार, ऐसा काम हुआ ट्रैक्टरों के चक्करों में, कहीं का भी ट्रिप नहीं निकला, ना तो बर्फ का ना कहीं और का। तो आप सब इस वीडियो के नीचे कमेंट करना कि भाई 2-4 दिन के लिए ट्रैक्टर का काम छोड़ के कहीं घूम के आए या नहीं घूम के आए। आप सभी वो लोग देखना चाहते हो जहाँ हम घूम के आएंगे, फन करके आएंगे, एंजॉय करके आएंगे, या भाई नहीं ऐसे ही ट्रैक्टर पे देखना चाहते हो, काम करवाना चाहते हो ट्रैक्टर पे। जो आप सही बोलोगे वही कर लेंगे अब की बार भाई। वैसे मन तो पूरा बार घूम के आने का, क्योंकि यार काफी टाइम से काम कर रहे हैं, परेशान से हो लिए। तो सारे भाई करियो कमेंट। बॉडी को तो थोड़ा सा रेस्ट चाहे है, अब नो तो आई ना पूरे दिन। कोई नहीं, मैंने अपने भैया पे छोड़ दिया, जो भाई इनके ऊपर ही हम तो जो बोल लेंगे नहीं तो कहूंगा, तो भाई घूम गाऊंगा कड़ी बढ़िया ही जगह अपनी फॉर्च्यूनर लेकर नाटो के। तो फिर अपना भाई अपना काम तो लगे रहे हैं। लो भाई, टोचन किंग की सीट ले लाइक, तो उसकी सीट खराब हो रही काफी टाइम से, टाइम नहीं लग रहा था, पर अब टोचन किंग पर स्वराज पे ध्यान दे दिया, तो इन पे खर्चा भी करना है। एक तो सीट लेंगे नहीं पूरी फ्रेम समेत, और अपने जो ये इंजन अपना, ये इस इंजन का अपना सामान जो है चेक करवाने लग रहे, जो स्वराज पे रखना है। खाली भाई टोचन किंग की सीट सर पर ढारी छा रहे ना भाई। छोटा ट्रैक्टर महंगा बहुत है भाई, दिखने में छोटा सा है। खुल जा सिम सिम बिना हाथ लगाए। कवर भी सीट में घलने हैं, इधर रहने दे, आने दे ऊपर कर दे लंबी। इंजन का नंबर हमने भाई दे दिया जो हम लेकर आ रहे, और शाम तक अंकल बता देंगे कि भाई इसका स्पेयर पार्ट कहाँ भी लगा, कितने दिन में आ जाएगा। फिलहाल जॉन डीयर की सीट ले ली और अब चलते हैं। चला आ गया भाई फार्म हाउस पे, और अब देखो ये खड़े ट्राली खड़ी है क्यों होगी यहाँ पे, ये सीट रही आला, ये नहीं पीछे ईट लगा रहा किसका है। ये 2 जोटे खड़े मैदान में जाएंगे, टूट रही है। अरे तू नीचे खराब नहीं करे ना, ये बच्चन तोड़ दे जो से बैठा नहीं, फोटो खिंचवाऊंगा तो 4-4, 5-5 कट्ठे बैठ जाए इस पर, तो कहीं ना कहीं तो पत्ती हो इसमें टूट जाएगी, इसका कुछ नहीं कहा जाता। तीसरी सीट है यार, तीसरी युगी ने बांध रखे तार ने यार, खोलिए ना, सर फोड़ दे, बीच में लग गए सर में गिरडू, खोल देना, खोल सीट तरवा एक बार है तार नेड़ तार ले, फिर दर लगा ठाकन तो तरवाऊं के ले पकड़ उड़ता गिर ले पहले तार ले। इसमें तो वेट वाट तरियर है, सारी गाड़ी बजा गेर दी, बताए तो नहीं वेट पड़े मन, तो जब जहाँ पर ब्रेक करो तो कूदा है मैं बेर नहीं किए रहे इसमें यार, गाड़ी में वेट दर है इसमें, आराम तो दर्द खड़ी साइड में।
एक वेट हो रहा भाई, ये उतार दे फिर सीट लगा देंगे। और सीट कवर अपने इस बैग में VIP सीट कवर है। देखो भाई पैंट कोट वाले कवर में सीट कवर आ रहे, पैंट कोट आ रहे सब ब्याह का। तो उल्टा कर रहा था भाई, उल्टा खोल रहा था। तो भाई पीछे के सीट के दो नट रह रहे हैं, एक रह रहा है, खुल गया, खोल दिए भाई। अरे ये जो गाड़ा है फिर जो इसने नहीं सीधा घुमा दे, नहीं है तू घुमा दे, नू करके ना घूम घूम ऊपर जाएगा लगेगा। मैं क्या घूमूं, सुमित ही चला सका इसने तो ना तो ला दे भाई ने कट करके नु टेढ़ा कर चलाना पड़ा। मैं तो एक दिन खोला था कि कितने दिमाग से चल रही तो दिमाग है ना मैं हल्का लापरवाही कर देनी। उतार ले भाई लो अब सीट ने। लो भाई देखो भाई पन्नी पार यूएन नई सीट, चढ़ चढ़ बोल रहा है, चढ़ चढ़। लो भाई कच्ची सीट ले आए, देख कितनी मुलायम सीट है, नो एक नंबर की। मेरा वो काम करना है नहीं चलाना है अपना, तो नई सीट ले आए भाई एक नंबर की। मुझे तू किया तो तू पर ले, मैं कोच मैं जाऊँ। अरे यार मैं नु कर यार जा तू। पावर तो मेरे में स्टार्टिंग था यार, मैं दिखाना चाहता ये बालक जन सेंटर जाएंगे। नई सीट कच्ची था मुंगड, अरे पीछे लग गई अगले। आ स्वाद है नई सीट दे, आ स्वाद है। ओ तेरी ना एक नंबर ट्रैक्टर जा रहा है कुछ देख। नट दे जा, ओ थोड़ा फ्रेम बंगा हो गया। एक बोल्ट कहाँ है? अरे यार अभी तो लूज है, कैसे कर ले अभी तो। लो भाई पीछे के नट टाइट करने लग रहे। अजय सी देख भाई कैसा ग्रीस है, गलत एक नंबर का वाइट ग्रीस है। बस फिर जरा पीछे तो काई नहीं उठाएगा ले। हां पूरी मलाई थोड़ा ना टेंशन जो भाई क्या नंबर की है, ते बढ़िया बढ़िया फिट आओगी यार। अरे अंदर ले ले घुमाने वाला ले वो लगा। नट को ऐसे चढ़ा दूं उनको करिए तो भीतर तक तीन तो लग गए, हम खराब हो जाना है ये आधा नहीं चलना। करिए तो भाई भीतर तक रहने दे, नहीं है ये फरी नट इसकी चूड़ी कटवानी पड़ेगी टाप के में। कवर लेगा सीट कवर ऐसे हैं एरिया सीट कवर नहीं होंगे ना होंगे भाई, गाघरे वाले बताए देख इनू वो टाइप है, इस टाइप का फर्क है ये बड़ी हो नहीं है। तू कर था यार यू कैच और अपने मोटा है जे बिननु अच्छा ले जा। हां चल ले चल पकड़ी खांच ले दो तीन कर लिया कल रे पीछे कनो कोन का टाइम लग गया आराम आराम तनु 5-4 मिनट मनु चल आ जाऊंगा लगे। मैंने बतावा करने का नाड़ा तोड़ दिया भाई, नुक हंगा लगा कही थी ना, मैंने खेत दी ताकत जब इतनी है गई थी यार, तुझे उसमें इतना देना पड़ा।
भाई मेरी गलती थी। आता नहीं टेढ़ा इनू खाचते टेढ़ा इनू खाचना है मजदूर में खाचे तो इनू खाचे गलती पता नहीं दूसरे की, जब मैं ऐसा आराम से खींच रहा था आराम तो काम में चल लगा मैंने तो खाचे इनू एक तो खाचे तुम तने हंगा ना लगा, यो खाचना जी इनू तने मेरे से नुके हंगा लगा। कंट्रोल कंट्रोल मैं तेन को ओनू कर तू कड़ियो करता आगे। अरे यार तुम्हें देना पड़ा व्यू डल लगा नाड़ा था इसमें, टेलर को दे दिया, उनका नाड़ा डाल दे इसमें। पूरा नारस लो भाई अपने टोचन किंग पर सीट तो चेंज कर दी, सीट कवर भाई लगाया नहीं और रील शूट करने लग रहे।